जो सिरप देख रहे हैं रेफकॉस डीएक्स नाम से आता है। ये बच्चों में खांसी हो, चाहे बड़ों में खांसी हो, चाहे जवान में खांसी हो, खांसी को ठीक करने के लिए, सूखी वाली खांसी को खासकर ठीक करने के लिए सिरप का यूज किया जाता है। दोस्तों काफी अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है खांसी में? बच्चों में अगर देना है, 5 साल के 2.5 साल के बच्चे हैं तो आपको 2-2 ml दिन में 2 बार दे सकते हैं, और बड़ों में देना है तो 10-10 ml दिन में 2 बार सकते हैं। सिरप का इस्तेमाल करने से पहले, कोई भी दवा का इस्तेमाल कर लो तो पहले डॉक्टर से सलाह जरूर लो। तो वीडियो हमारी पसंद है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो हमें फॉलो कीजिए।